हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मैंने अमेज़ॉन से एक पार्सल मंगाया था। तो ये 3 दिन में आ गया था और ये है एक ऑर्गेनाइज़र। तो और इसकी प्राइस है 575। तो मैं आपको ओपनिंग करके दिखा रही हूँ कि ये कैसा है। तो 575 था और ये फ्री डिलीवरी था। तो ये सब इसमें दिया गया है। तो मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। और इसकी पैकिंग अच्छी थी, कुछ भी डैमेज होने का चांस नहीं था। पैकिंग बहुत अच्छी तरह से दी गई थी। तो ये सारे बॉक्स है, फोल्डेबल बॉक्स है। तो इसे आप जब यूज़ ना हो तो आप इसे फोल्ड करके रख सकते हो। तो इस तरह से छोटे बड़े बॉक्स है सब। और इसके साथ इसका ये कार्ड भी दिए गए हैं जो बराबर सेट करने के लिए बॉक्स को। तो ये सारे कार्ड है जो बॉक्स के साइज़ के हैं। और ये ऊपर से कपड़े का फिनिशिंग दिया गया है और जो बाकी सब है वो पूरे कार्डबोर्ड का ही है। तो आप इसे धो नहीं सकते हो। आप इसे डस्टिंग कर सकते हो, एक कपड़ा मार के साफ़ कर सकते हो, लेकिन जब धोना रहेगा तो आप धो नहीं सकते हो। और दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है, सुंदर है। तो मैं आपको दिखाती हूँ ये सब। तो इसमें इसे सेट करना है इस तरह लगा के। तो ये सारे कार्डबोर्ड है और स्पेस बहुत अच्छा स्पेस है। ऐसे मतलब ज़्यादा छोटा नहीं है, स्पेस अच्छा है, अच्छा खासा आपका सामान आ जाएगा इसके अंदर। लेकिन ये है कि आप इसमें भारी सामान नहीं रख सकते हो। जो लाइट वेट सामान रहता है वही रख सकते हो, जैसे आपके मेकअप के सामान रख सकते हो, थोड़े बैंगल रख सकते हो, क्लिप रख सकते हो। अगर आपको अपना इनर वेयर रखना है ऐसे थोड़े बहुत, तो इसमें आप रख सकते हो। तो मैं इसे मेकअप ऑर्गेनाइज़र की तरह से यूज़ करूँगी। तो ये पीछे एक चैन दिया गया है, तो इस चैन को बंद करना है ये बराबर सेट करने के लिए। तो ये मैंने बंद कर दिया है। अब जब इसमें मैं सारे बॉक्स लगाऊंगी तब जाके बराबर सेट होगा। और साइड में मेरी बेटी है जो सब उठा रही है। तो मैं आपको सारे बॉक्स सेट करके दिखाती हूँ। तो सबसे पहले जो ये 3 बड़े बड़े कार्डबोर्ड है इसे रखना है बीच में। और ये जो बीच में है सबसे बड़ा वाला ड्रॉर, और जो 2 छोटे छोटे ड्रॉर है वो ऊपर के साइड रखने हैं। और 2 एक्स्ट्रा और ड्रावर है तो वो नीचे की साइड रखने हैं। तो आप अपने हिसाब से आपको जैसा जमे आप उस हिसाब से रख सकते हो। तो मैं इसी तरह से रखूँगी। और इमेज में भी ऐसे ही रखना दिखाया था। तो आप जो बीच का है ऊपर रख सकते हो, जो ऊपर का है नीचे रख सकते हो। तो देखिए बहुत ही सुंदर दिखता है, बहुत ही प्यारा है। बस एक है कि आप इसे धो नहीं सकते और ये टोटली कार्डबोर्ड का बना है। तो ये ड्यूरेबल है, अगर अच्छे से चलाएंगे तो अच्छी तरह से चलेगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो आप इसे अच्छी मेकअप ऑर्गेनाइज़र के लिए यूज़ कर सकते हो। स्पेस बहुत ही अच्छी तरह से दिया गया है। और अगर आप इसे DIY बनाना चाहते हो तो भी बना सकते हो। अगर आपको ये सब बनाने आते हैं तो इसे आप घर पे भी बना सकते हो। तो ये देखने में बहुत ही प्यारा लगा है और मुझे बहुत पसंद आया है। और जो इसकी फिनिशिंग है बहुत ही अच्छी है, और जो कपड़े की कोटिंग दी गई है वो भी, उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। तो ये मुझे बहुत ही पसंद आया है। तो अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप परचेज़ कर सकते हो, या डायरेक्ट अमेज़ॉन पे जाके परचेज़ कर सकते हो। तो ये मुझे बहुत ही पसंद आया और इसकी प्राइस है 575। और इसका छोटा साइज़ भी है लेकिन वो 475 में है। तो 100 रुपये ज़्यादा देख के बड़ा साइज़